ठंडे ठंडे मौसम में सैंडविच खा रहे हैं हम और बड़ा मज़ा आने वाला है। आप भी देखना, हम भी देखेंगे, फिर हम पानी पूरी खाएंगे। ये तो ऊपर हाई जाएगा 90 120 तक जाएगा। 120 स्टेटस पर डालने की जगह आपने मेयोनीज भी डाली है। जी दीदी। और चीज़ कब डालोगे? लास्ट में? जी। ठीक है। बनाना है। मसाला कितना रखना है? तेज करना, हाँ जी। मसाला तेज मीडियम। तेज। क्या तेज? मसाला मीडियम। आंसू निकल जाएंगे आपके सारे मसाला तेज। ना था ये क्या है? सॉस, तंदूरी सॉस। तंदूरी में तंदूरी सॉस, वो शेजवान होममेड। शेजवान। मेयोनीज और तंदूरी सॉस। जाएगा जाएगा स्प्रेडिंग। चीज सैंडविच में चीज का है। कहाँ है? भैया हाँ दीदी। आप तो दो। जी चीज सैंडविच में चीज कहाँ है? ये तो प्रोसीजर भी तो पूरा नहीं हुआ हैं? ना। प्रोसीजर पूरा नहीं हुआ ना। यार लेके तो सबर नहीं है कि आपको बात बना रहे ना वो। आप लोगों का जागरूक होना बहुत जरूरी है। बनाओ ये बच्चे फ्री हो जाए। वैसे ही 3 दिन से नेट हाँ, बंद था। इसको फ्रीजर में रखना चाहिए ना, खराब हो जाता ये है। अंकल हमारे पास वाईफाई था, हमारा चल रहा था। अच्छा आधों की तो तबीयत खराब हो गई। किसकी तबीयत खराब हो गई? नेट बंद था बेटे इसलिए 3 दिन से। आधों की तो तबीयत खराब हो गई। आधे हॉस्पिटल की लाइन में है। देखा, सब समझते हैं अंकल।
सोचा